যত্ন দীপর কাহাম। আজ মে এক দুঃখ ভরি কাহিনি শোনানা চাহতা হো মেরে মির্জা কাঠালিয়া রাজাপুর মোহনভোগ মেলাগড় রাজনগর মহারানী মাতার বাড়ি কা তিপ্রাসা কা দুঃখ কি কাহানি দুঃখ কি দাস্তা। দোস্তো, আজ হিন্দুস্তান মে নর্থ ইস্ট ডিপ্রাইভ হ্যাঁ। নর্থ ইস্ট মে ত্রিপুরা এক ডিপ্রাইভড স্টেট হ্যাঁ, আর ডিপ্রাইভড স্টেট কি অন্দর টিটিএডিসি এক ডিপ্রাইভড অথরিটি হ্যাঁ, আর উসি ডিপ্রাইভ টিটিএডিসি তিপ্রাসা কি অন্দর মে কুছ কুছ ইলাকা হ্যাঁ, কুছ কুছ জগা কা তিপ্রাসা হ্যাঁ, ও লোক আর ভি জাদা ডিপ্রাইভ হ্যাঁ, ডিপ্রাইভ কি উপর ডিপ্রাইভ, ডিপ্রাইভ কি উপর ডিপ্রাইভ, আর ভি জাদা ডিপ্রাইভ হ্যাঁ। উসি এক ক্ষেত্র হামারা নর্থ ইস্ট ডিপ্রাইভ, নর্থ ইস্ট কা স্টেট ডিপ্রাইভ ত্রিপুরা সে ডিপ্রাইভ টিটিএডিসি মে সে এক উসকি অন্দর ভি ডিপ্রাইভ এক এরিয়া হ্যাঁ, পিছলে 70 সাল সে উচ এরিয়া মে সে এক এরিয়া কা নাম মির্জা কাঠালিয়া রাজাপুর মোহনভোগ ধনপুর রাজনগর সোনামুরা কাকরাবন মাতারবাড়ি আর মহারানী কা তিপ্রাসা লোক কা নাম উস এরিয়া কা নাম আতা হ্যাঁ। দোস্ত, ইস বড়া সা এরিয়া মে কন্টিগিয়াসলি পুরা তিপ্রাসা মেজরিটি এরিয়া হেকিন হাম লোক কা এরিয়া মে ইহা কা 1 লাখ তিপ্রাসা কে লিয়ে কাঠালিয়া মির্জা রাজাপুর রাজনগর মাতারবাড়ি উস এরিয়া কা আর শান্তির বাজার কা কুছ পার্ট উস এরিয়া কা 1 লাখ তিপ্রাসা কে লিয়ে নাহি এক এসটি মেজরিটি অ্যাসেম্বলি এসটি কনস্টিটিউয়েন্সি হে, নাহি এক এসটি বেল্ট কা কন্ট্রোল ব্লক হে, নাহি এক হামারা হি এরিয়া মে সে কন্টিগুয়াসলি এক জোনাল হে। কাঠালিয়া 5 বিসি ও জেনারেল কাঠালিয়া কা ব্লক মে চলা গয়া, তো 10 বিসি মোহনভোগ জেনারেল এরিয়া কা ব্লক মে চলা গয়া, 1 বিসি রাজনগর মে চলা গয়া, তো 1 বিসি তৃষ্ণা বিশ্বমুখ মে চলা গয়া, কহি পে 4-5 গাঁও হে বড়া তিপ্রাসা কা বড়া বাড়ি জেসা তাইদুম জেসা এসা বহুত সারা বিসি হে তিপ্রাসা এলাকা হে যো জেনারেল এরিয়া মে গ্রাম পঞ্চায়েত মে চলা গয়া হদরাই জেসা, কাহি পে শিলগাটি হে ও 5 বিসি কাকরাবন মে ডাল দিয়া গয়া। তো হর তরিকে সে হামকো উস এরিয়া কা লোগো কো সিপিএম কা রোল মে হাম লোগো কো ইধার উধার থোড়া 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 করকে বাট কে হাম লোগো কা ইহাঁ কা তিপ্রাসা কো ডিপ্রাইভ করকে পিছলে 35 সাল সে ঠান্ডে দিমাগ সে হাম লোগো কো বাট কে ইহাঁ কা তিপ্রাসা লোগো কো ডিপ্রাইভ করকে রাখা গয়া। ধনপুর মে 10 বিলেজ কমিটি আতে হে জেনারেল সিট হে উসমে সে 10 বিলেজ কমিটি মে আজ তক এক ঠিক সে রাস্তা সড়ক ইয়া কই ডেভেলপমেন্ট কা ইস্যু হাম লোগো কো আঁখো সে নজর নিয়ে আতা, নজর আতা হে তো আতা হে তিপ্রাসা কা জাগা কো ক্যাপচার করকে কিসি নে রাবার বাগান বানায়া, কিসি নে ইহাঁ পে 10 জমা কে হাম লোগো কা এডিসি এরিয়া কা জাগা কো দখল করকে রাখা, ইহাঁ কা এরিয়া কা লোগো কো ডিপ্রাইভ কি উপর ডিপ্রাইভ করকে ডরা কে ধমকা কে রাখা গয়া ইয়ে নজর মে আতা হে। মানিক সরকার ইহাঁ সে বহুত দিন সে চিফ মিনিস্টার থা, বহুত সালো সে চিফ মিনিস্টার থা, লেকিন ডিপ্রাইভ আর ডিপ্রাইভ কি উপর ডিপ্রাইভ আর এক আশ্বাসন তক হাম লোগো কো নহি মিলা।
काकरा बॉन, वो भी जनरल भी छोड़ो तो एससी सीट में आता है, वहाँ का 5 BC, और 5 BC के अलावा बहुत सारे गांव है, तिपरासा गांव, उसको जनरल में डाल के रखा गया। और 5 BC का डिप्राइव इतना ज़्यादा डिप्राइव है कि हम लोगों को उस एरिया का नाम और उस एरिया का जो चेहरा है उसमें कोई हम लोग को मील नहीं दिखाई देता। छिलगाटी में जाके देखिए, एक गांव का सड़क, एक गांव में कोई भी डेवलपमेंट नहीं है। लेकिन तुलामुरा में जाके देखिए, गुलमुरा में, सामुखसरा तैसिकामबोग में जाके देखिए, रानी बुरागढ़ में जाके देखिए, कुछ भी हम लोगों का इलाका का लोगों के लिए कुछ भी नहीं हुआ, और उसको एससी सीट में डाल के रखा गया, बांट के रखा गया, हम लोग को ब्लॉक काकराबंद में डाल के रखा गया, हम लोग का कोई पावर नहीं है उसमें। लेकिन आप लोग को शायद मालूम नहीं, उसी मिर्जा काठेला राजापुर का काकराबन ब्लॉक एरिया से 5 BC में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो त्रिपुरा का, तिपरासा का एक नाम होके उभर के आया, त्रिपुरा का नाम रोशन किया, ऐसा बहुत सारा लोग है। जैसे कि दाता मोहन जमातिया सर, जो त्रिपुरा का लीगल एडवाइज़र है, अभी ADC का लीगल एडवाइज़र है, वो हमारा 5 BC में से ही आते हैं, गुलमुरा से। बहुत सारे प्रोफेसर सिलगाती में से आते हैं, डॉक्टर का हम लोग जमातिया, वो भी ये 5 BC में से ही आते हैं, वो जनरल इलाका में से ही, डिप्राइव इलाका में से ही आते हैं, जो कि अभी प्रोफेसर हैं। और बहुत सारे प्लेयर्स, क्रिकेट प्लेयर मणिशंकर मुरा सिंह, अमित मुरा सिंह, वो मिर्जा कठले राजापुर का राजापुर एरिया से आते हैं, लेकिन उस एरिया को डिप्राइव करके रखा गया 35 साल से। तो इसीलिए दोस्तों, हम लोगों का यहाँ का तिपरासा का जो दर्द है और भी गहरा है। उस दर्द को हम लोग अपने मुंह से बयान नहीं कर सकते। विधानसभा अलग, ब्लॉक अलग, डिस्ट्रिक्ट अलग, तो जोनल अलग, सब जोनल अलग, तो दूसरा जगह में जाना पड़ता है। हम लोगों को भीख के ऊपर भीख, भीख के ऊपर भीख मांग के यहाँ का एरिया का लोगों को रहना पड़ता है। आप तो भीख मांगना भी हम लोग छोड़ दिया है, पूरा डिप्राइव करके रखा गया है पिछले 35 साल से। और ये ठंडा दिमाग से हम लोगों का, लोगों के साथ अन्याय किया गया है पिछले पिछले 35 साल से। और उसी चीज़ को आज मैं हर संभव प्रयास कर रहा हूँ महाराजा की, उनका मदद से। और मुझे लगता है कि, मुझे विश्वास है कि जब तक महाराजा है, हम लोगों का एरिया का लोगों को न्याय होगा। और उसी न्याय के तहत महारानी इलाका को, पिछले जब से ADC बना है तब से महारानी में एक महारानी चेलागांग, एक ADC कॉन्स्टिट्यूंसी आते हैं, और मातारबारी कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर में वो आते हैं, लेकिन उसमें कोई भी डेवलपमेंट नहीं हुआ, क्योंकि जनरल सीट है, क्योंकि उसका ब्लॉक अलग है, ब्लॉक में भी पावर नहीं है तिपरासा का। जनरल ब्लॉक के अंदर में BAC डाल के रखा गया है, अभी भी तिपरासा ब्लॉक चेयरमैन नहीं है, बिप्लव घोष को ब्लॉक चेयरमैन बना के रखा गया। 10 BC का जो दायित्व है यहाँ का, जो मातारबारी BAC तिपरासा का, BC का जो दायित्व है, वो एक नॉन तिपरासा को बना के रखा गया, बिप्लव घोष को। तो उस एरिया में पानी का, स्वास्थ्य का कोई भी सुविधा नहीं, लेकिन महाराजा का नेतृत्व में वहाँ पे भी हम लोग एक सब जोनल बना दिया। आज आप जाके देखिए, हम लोगों को डिप्राइव करके रखे या ना रखे उसका बात अलग है, हम लोग को पैसा भेजे या ना भेजे स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट, वो अलग बात है, लेकिन महाराजा का पावर में, महाराजा का क्षमता में, महारानी चेलागांग का मारांडी सब जोनल हम लोगों ने बना के ADC ने गिफ्ट दिया, वहाँ का लोगों के साथ न्याय किया गया। तो इसी तरीके से आज मुझे पूरा भरोसा और विश्वास है, हम लोगों का जो डिमांड, कोर डिमांड है, और हम लोगों का जो संवैधानिक अधिकार है, वो तो हम लोग को मिलेगा ही मिलेगा। उसके साथ ये जो मेलागर, सुनामुरा, काकराबन, राजनगर,
मारांडी उस एरिया के लोगों को जो इधर डिस्ट्रिक्ट उधर डिस्ट्रिक्ट उधर ब्लॉक उधर सब डिवीजन उधर जोनल उधर सब जोनल करके जो बांट के रखा गया उसका साथ भी उस चीज का भी न्याय करेगा बोबाग्रा और हम लोग को न्याय मिलने वाला है। और मुझे लगता है कि हम लोगों के संग हम लोग का जनता की संग जो अन्याय हम लोग को बांट के 35 साल से हम लोग को डिप्राइव किया सीपीएम ने वो आने वाले दिन में और नहीं होगा। और इसका पूरा कॉन्फिडेंस मेरा अंदर में है बोबाग्रा के ऊपर और आप लोगों को भी कॉन्फिडेंस रहना चाहिए और उसी कॉन्फिडेंस के हिसाब से हम लोगों को शायद एक दो दिन के अंदर एक प्यारा सा छोटा सा एक गिफ्ट मिलने वाला है जिस गिफ्ट बहुत बड़ा ये जो गिफ्ट छोटा सा गिफ्ट बहुत बड़ा गिफ्ट होने वाला है हम लोग का एरिया का 1 लाख तिपरासा के लिए। और आने वाले दिन में हम लोग का जो बांट के रखा गया उसको एक ही जगह में हम लोग को सेंट्रलाइज करने के लिए जो पॉलिसी है ये पॉलिसी हम लोगों का एरिया का आगे का आने वाले साल में दिन में हम लोगों को जो डेवलपमेंट का जो मूल धारा है डेवलपमेंट का जो मूल जो स्रोत है उसके साथ हम लोगों को भी ताल मिला के चलने में आसानी होगा ये डिसीशंस। और मुझे लगता है कि त्रिपुरा एक दिन यूपी दिल्ली कर्नाटक जैसा एक सक्षम स्टेट बनेगा एक डेवलपिंग स्टेट बनेगा। और हम लोगों का जो एडीसी और तिपरासा का कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन हम लोगों को आने वाले दिन में महाराजा के नेतृत्व में हम लोगों को मिलने जा रहा है ये कॉन्फिडेंस है। और उसी के साथ ये जो डिप्राइव एरियाज है मुझे मालूम नहीं सकते त्रिपुरा में ये सब जगह जो डिप्राइव एरियाज है और हम लोग का जो डिप्राइव एरिया है उन सबको आने वाले दिन में न्याय मिलेगा और हम लोगों को भी पूरा त्रिपुरा के साथ शांति बाजार जैसा बिलोनिया जैसा अगरतला जैसा शायद ना मिले लेकिन एटलीस्ट कॉर्बुक ताकारजला मंदई जैसा न्याय तो हम लोग को जरूर मिलेगा महाराजा के नेतृत्व में ये विश्वास है। और उसी विश्वास के साथ मेरा एरिया का सभी तिपरासा लोगों को थानसा और एकजुट और धैर्य रखने के लिए मैं निवेदन करता हूँ।